बढ़ती हुई कोरोना महामारी के बीच में अगर आपको खांसी जुकाम हो जाते हैं तो इनसे बचने के लिए आपको देसी इलाज, देसी नुस्खे, जिसमें 20 काली मिर्च, उसके साथ में आपको लौंग लेना है, लौंग के साथ में काला नमक भी लेना है, काले नमक के साथ में आपको हल्दी पाउडर लेना है। इन सभी को एक साथ मिक्स करके अच्छे से मिलाना है और इनके साथ में फिर अदरक का रस उसमें डाल करके उसे फिर अच्छे से मिक्स करना है। उसको एक साथ मिक्स करने के बाद में फिर उसे आप हनी की बोतल से, मतलब शहद ले करके उसमें शहद मिला करके सुबह शाम गर्म करके उसे लेना है और उस बिना पानी पिए फिर सो जाना है।